हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। एम के ज्ञान एम्पलीफायर चैनल में आपका स्वागत है। आप देख सकते हैं हमारे पास स्ट्रेंजर पीवीटी 501 एम्पलीफायर रिपेयर आने है। इसमें प्रॉब्लम यह है, कस्टमर का कहना है हमारी एम्पलीफायर गिर गई थी, इसके वजह से वॉल्यूम आप देख सकते हैं कस्टमर ने ही दोबारा कसा हुआ है। इसके तार वगैरह सारे टूट गए होंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी खुट्टी जो कि कॉमन ये भी हमारी टूटी हुई है। इस वीडियो में इसे भी हम चेंज करेंगे। अरे वॉल्यूम के वायर वगैरह बता रहा होगा टूटे होंगे, उसे भी हम देखें क्या प्रॉब्लम है। और यहाँ पे वही कस्टमर हमारे पास ये पावर लाइट लाया हुआ है। कस्टमर का कहना है अभी हमने नई ही पावर लाइट ली थी, मुश्किल से 7-8 घंटे चलने के बाद ये ख़राब हो गई है। हमने कहा कोई बात नहीं, इसे भी हम रिपेयर कर देंगे आपको। इसे हम सीरीज में लगा के देखते हैं इसमें कोई और प्रॉब्लम तो नहीं आई हुई है गिरने की वजह से। आप देख सकते हैं हमने इसे सीरीज में लगा लिया है। इसके बाद में इसे हम ऑन करेंगे। देख सकते हैं हमारा सीरीज बल्ब बिल्कुल ही हल्का जल रहा है जैसे हम इसे ऑन कर रहे हैं, और हमारी एम्पलीफायर भी ऑन हो रही है। इसका मतलब यह है हमारी और कहीं स्वेटिंग वगैरह नहीं है, सिर्फ वॉल्यूम ही टूटा होगा और खुट्टी टूटी होगी। इससे के सारे पेंच वगैरह हम खोल लेते हैं, फिर आपको आगे कंटिन्यू दिखाते हैं। आप देख सकते हैं हमने इसके सारे स्क्रू वगैरह खोल लिए हैं। इसके बाद में इसके बैक कवर को अलग करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ हमारे वायर टूटे हुए हैं जो कि हमारी आवाज़ के लिए है। ये वाले सारी इसी वीडियो में जानकारी देंगे किस तरीके से हमें वॉल्यूम वगैरह के कनेक्शन करना है। कस्टमर ने इसमें सोल्डिंग भी की, लेकिन ये हमारा आवाज़ नहीं दी इसमें। देखते हैं किस प्रकार उसने सोल्डिंग की, उल्टे की है या क्या किया है। सारी जानकारी इसी वीडियो में हम देंगे। आप वीडियो को अंत तक देखें, स्किप करके ना देखें। और यहाँ पे हमारे बहुत सारा कचरा वगैरह है, इसे भी हम अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे। और ये हमारा यहाँ पे खुट्टी देख सकते हैं आउटपुट के लिए निगेटिव, ये भी हमारी बेकार है, इसे भी हम चेंज करेंगे। इसे हम पहले अच्छी तरीके से क्लीन कर लेते हैं, फिर आपको आगे दिखाते हैं। यहाँ पे दिखाइए से देखिए हमारा कंडेंसर बिल्कुल ही हल्ला है। अब दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। इसे हमने ब्लोवर लगाया और एक दूसरा वाला है खुला हुआ है, ये ट्राई सोल्डिंग हो गया होगा। और दिखा के हमारा सही है, देख सकते हैं। लगभग हमारी क्लीन हो चुकी है एम्पलीफायर। पहले बहुत ही ज़्यादा गंदी थी, और ये हमारे कंडेंसर भी फटे हैं, इनकी वजह से हमारी आवाज़ साफ़ नहीं आएगी। दोनों लूजिंग है। सबसे पहले हम इसके इस सॉकेट को ही चेंज कर देंगे, जो हमारी फिजिकल चीज़ें हैं। इसके बाद में हम इसमें देखेंगे कंडेंसर वगैरह, वोल्टेज वगैरह कहाँ से क्या प्रॉब्लम है। इससे हम खोल लेते हैं। यहाँ पे एक हमारा नेट हमने खोल लिया है, एक नेट और है, इसे भी हमें खोलना होगा। देखते हैं आसानी से। आप देख सकते हैं हमने इसका सारा मैकेनिज्म निकाल लिया। इसकी जगह हम नया लगाएंगे सॉकेट। इसके लिए नया लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। आप देख सकते हैं हमने इसके लिए नया सॉकेट ले लिया है। यहाँ पे 2 हमारे नेट भी होते हैं, इसे हमें इस तरीके से खोलना होगा। एक यहाँ पे हमारा बासर, और इस तरीके से इसे पास देना होगा। यहाँ पे इस तरीके से
इसके बाद में इस वाशर को आपको इस तरीके से लगाना होगा। कुछ इस प्रकार। इसके बाद में यहाँ पे एक नेट लगा देना होगा। इसे अच्छी तरीके से टाइट कर देना होगा। आप देख सकते हैं हमने इसके बालूम को निकाल लिया। यहाँ पे हमारे सारे लगे हुए हैं। हमारे आउटपुट के ग्राउंड नहीं लगा हुआ है, इसी वजह से हमारा ग्राउंड इसको इनपुट का सेक्शन लगा हुआ है और आउटपुट का ग्राउंड ही नहीं लगा है। इसी वजह से हमारी आवाज़ नहीं दे रहा है। कस्टमर ने देख सकते हैं सोल्डिंग वगैरह की हुई है। इसके बाद में इसके हम ग्राउंड दोनों हमारा एक ग्राउंड है इसलिए यहाँ पे लगा देंगे और ये है इसे हम इस पार यहाँ से सोल्डिंग ऊपर कर देंगे। ये हमारे प्रॉपर कनेक्शन इसके हो जाएंगे। इसके बाद में दोनों ग्राउंड आपको 1 नंबर पिन पर और यहाँ से जो हमारा मेन आता है इसे 3 नंबर पर प्लस को लगाएंगे और जो आउटपुट होता है उसे 1 नंबर को प्लस पे लगाएंगे। ग्राउंड आपको 1 नंबर पे ही दोनों रखने हैं और जो इनपुट हमारा आता है इसे आप 3 नंबर पे लगाएंगे और जो आउटपुट है उसे आप 2 नंबर पे लगाएंगे। कनेक्शन आप समझ गए होंगे, नहीं तो आप देख भी सकते हैं। दिखाइए सर, ये हमारा मेन लाइन आया और ये हमारा आउट है। ये हमारे दोनों ग्राउंड एक साथ हैं और इसके यहाँ प्लस यहाँ पे देख सकते हैं जो कि हमारा 3 नंबर पर लगा हुआ है और आउटपुट हमारा 2 नंबर पर लगा हुआ है। और ये सारे वाल्वों का अर्थिंग आपको यहाँ से इस तरीके से यहाँ पे कनेक्ट करना होगा, जो कि आप अर्थिंग बार भी से कर सकते हैं, जिससे हमारी हमिंग वगैरह नहीं लेगा। आप देख सकते हैं सारे कनेक्शन वगैरह हमने कर लिए। इसके बाद में इसे हम अच्छी तरीके से लगा देंगे और इस नेट को आपको अच्छी तरीके से टाइट करना होगा ताकि हमारा किधर भी घूमे ना। अगर घूमता रहेगा तो फिर हमारे तार वगैरह शॉर्ट कर सकता है या आप कह सकते हैं तोड़ सकता है। तो प्रॉपर से कस देना होगा, कहीं हमारा नहीं हल रहा है। इसके बाद में इसे ऑन करेंगे, फिर इसके वोल्टेज वगैरह देखेंगे। इस कंडेंसर की वजह से हमारे कितने वोल्टेज ड्रॉप हो रहे हैं, क्या समस्या है, इस वजह से हमारी आवाज़ फाट वगैरह रही होगी। देख सकते हैं हमने इसे सीरीज में लगा दिया है। मल्टीमीटर को 200 के रेंज में सेट कर लेंगे, सेट को ऑन करेंगे। देख सकते हैं हमारा सेट बिल्कुल ही ऑन हो चुका है। इसके बाद में एक प्रॉप को ग्राउंड पे लगा देंगे, कहीं भी लगा सकते हैं आप। इसके फिर हम वोल्टेज चेक करेंगे। देख सकते हैं 38.6 वोल्ट, जो कि बिल्कुल सही है। और यहाँ पे हमारे 38.3 वोल्ट, जो कि इस समय बिल्कुल ही सही है। लेकिन यहाँ पे हमारे कंडेंसर वगैरह हल रहे हैं, इसे हम खोल के देखेंगे। ये हमारे ड्राई सोल्डिंग हो गए होंगे। आप देख सकते हैं जैसे हमने से निकाला, इसके बोल्ट वगैरह खोले, ये हमारा बाहर की ओर निकल गया ऑटोमेटिक। और यहाँ पे आप बाकी सारे भी डिसोल्डरिंग है, दिखाइए सर। यहाँ पे हमारा डिसोल्डरिंग है क्योंकि ये प्रॉपर लगा हुआ है और दूसरा वाला है तो खुला ही हुआ है। इसे हम अच्छी तरीके से क्लीन कर लेते हैं। हालांकि इसे हम यही वाला लगाएंगे। अगर कस्टमर चेंज कराएगा दूसरा वाला तो चेंज कर देंगे, नहीं तो इसे हम नहीं चेंज करेंगे। हालांकि अभी चल जाएगा, ये ख़राब है लेकिन कस्टमर का कहना है अभी हमारे पास कम बजट है
इसे ऐसे ही चलने तो कोई बात नहीं, हम इसे ऐसे ही लगा देंगे और इसे भी हम सोल्डिंग कर देंगे प्रॉपर, ताकि हमारा एक साइड बहुत कम वोल्टेज ड्रॉप हो और अच्छी तरीके से चल सके। आप देख सकते हैं हमने सारे में अच्छी तरीके से प्रॉपर सोल्डिंग कर दी है दोनों कंडेंसर में। और प्लस माइनस का आपको ध्यान देना होगा कंडेंसर लगाते समय। उसके बाद में इसे अच्छी तरीके से हम कस देंगे। आपको प्लस माइनस का ध्यान देना होगा कसते समय, और नट को आपको अच्छी तरीके से टाइट कसना है। इसे कस देते हैं, फिर आपको आगे दिखाते हैं। आप देख सकते हैं ऐसे हमने सीरीज में लगा लिया और ये हमने 10 इंची लगभग स्पीकर एक भी लगा लिया। इसके बाद में इसे ऑन करेंगे। देख सकते हैं सीरीज बल्ब की ओर बहुत ही हल्का हमारा जल रहा है और हमारी एम्पलीफायर ऑन हो चुकी है, फैन वगैरह सारा ऑन हो चुका है। इसके बाद में इसकी थोड़ी वॉल्यूम लगाएंगे। देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से अब हमारी ये वर्क करने लगी है। इसके बाद में इसके हम वोल्टेज दिखाएंगे। ये कंडेंसर हमारा कम है, फिर भी हमारे वोल्टेज लगभग सही आने चाहिए। ये कंडेंसर बहुत बड़ा फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। 47.4 वोल्ट प्लस के, यहाँ पे आप दिखाइए 46.9 वोल्ट माइनस के। 47 वोल्ट के लगभग 1, 2, 3 वोल्ट के करीब आपका फ़र्क आ रहा है। वो कंडेंसर की वजह से इससे कोई हमारा बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ये हमारी एम्पलीफायर ओके हो चुकी है। अगर हमारी आपको वीडियो अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम अपना चैनल पर इस तरीके के वीडियो डालते रहते हैं। और देख सकते हैं हमारे कुर्सी वगैरह सारी सब कुछ सही लगा हुआ है। पीछे से दिखाइए सर, ये हमारी नई वाली हमने लगा दी थी और हमारी मेन लीड है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।